अस्सलामुअलैकुम दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करूंगा एक ऐसी रेसिपी कि जिसके नतीजे में जो कहवा बनता है और उसकी आप शक्ल भी देख रहे हैं, आपके सामने ये तस्वीर भी मौजूद है और इसके फ़ायदे भी। मेरी कोशिश होगी कि मैं पहले आपको बता दिया जाए कि कैसे बनाते हैं। तो सबसे पहले जो चीज़ें आपको चाहिए, आपको शक्कर चाहिए, 1 चम्मच, 3 से 4 छोटी सब्ज़ इलायची, 3 से 4 लौंग चाहिए आपको, और 2 से 3 दारचीनी के ये टुकड़े आपके लिए होने चाहिए। आधा लीमू हो आपके पास, एक मोटी जो है मसाले वाली इलायची हो और 1 कप पानी मौजूद हो। अब बात करते हैं कि कैसे बनाते हैं। 1 कप पानी जो है उसको शामिल करें बर्तन के अंदर जो हल्की आंच पे है। उसके बाद इसमें आपने लीमू डालना है, फिर दारचीनी के टुकड़े शामिल करने हैं, फिर लौंग को शामिल कर लें, मसाले वाली इलायची को डाल लें, इसके बाद सब्ज़ इलायची को डाल लें और फिर साथ शक्कर को शामिल कर लें। अब इसको आपने 15 से 20 मिनट के लिए, ये टाइम आप नोट कर लें कि 15 से 20 मिनट के लिए लो, हल्की या मीडियम जो आंच होती है उसके ऊपर पकाना है और ये उस वक्त तक पकाना है। अब आप ये गौर भी करेंगे इसके रंग के ऊपर भी कि तब्दील भी होता जाएगा, लेकिन आपने उस वक्त तक पकाना है कि जब तक ये आधा कप ना रह जाए। अभी आप देखेंगे कि 15 से 20 मिनट के बाद इसका रंग भी तब्दील होगा और इसमें से पानी भी ख़त्म होता जाएगा और एक वक्त आएगा कि इसमें आधा कप रह जाएगा। और जो जब ये हो जाए कि ये आधा कप रह जाए तो इसके बाद आप इसको छान लें। और ये जो अब आप देख रहे हैं कि ये कप के अंदर जो मौजूद वो कहवा है, जिसकी मैंने शुरू में ही वीडियो के बात की थी कि मैं आपको बताता हूँ कि ये किस मकसद के लिए है। और ये ज़ाहिर है कि आप थंबनेल पे भी देख चुके होंगे कि वो लोग जिनका गला ख़राब हो, वो लोग जिनके गले में ख़राश हो, तो उनके लिए ये कहवा एक नेमत की तरह काम करता है। इसको दिन में आप 1 दफ़ा भी पी सकते हैं, आप चाहें तो दिन में इसको 2 दफ़ा भी पी सकते हैं। और तमाम लोगों के लिए ये एक मुफ़ीद चीज़ है। इसका जायका भी अच्छा है और इसका जो तासीर है, ये जो तमाम चीज़ें हमने शामिल की हैं कुदरती तौर पे इसके अंदर, तो इनके अंदर मौजूद मुख्तलिफ़ किस्म के जो अज्जा हैं, जो एंटीऑक्सीडेंट भी हैं, जो एंटी इन्फ्लेमेटरी भी हैं और जो सूथिंग इफ़ेक्ट भी रखते हैं, तो वो जब एक ही मशरूब के अंदर, एक ही कहवा के अंदर, एक ही पानी के अंदर आपको मैसर हो जाएंगे, तो वो लोग जो गला ख़राबी का शिकार रहते हैं, जिनके गले में मुसलसल ख़राश रहती है, अक्सर वो एंटीबायोटिक खाते रहते हैं, अक्सर वो पेन किलर्स लेते रहते हैं। और फिर साथ साथ उनको ये भी पता चलता है कि ये चीज़ें खाने से, पेन किलर्स लेने से, एंटीबायोटिक लेने से उनके गुर्दों का भी मसला बन सकता है और भी इस तरह की ख़राबियाँ पैदा हो सकती हैं। तो ऐसे तमाम लोगों के लिए ये एक जो कहवा है, ये एक नेमत से कम नहीं है। अब सवाल पैदा होता है कि क्या आप बच्चों को आप दे सकते हैं? तमाम ऐसे बच्चे जिनकी उम्र ख़ास तौर पे 1 साल से ज़्यादा हो और अगर उनका गला ख़राब हो, उनको ख़राश आ रही हो, आप बाकी दवाइयाँ भी दे रहे हों, लेकिन इस बात से परेशान हों कि ये अभी मसला ठीक होने में नहीं आ रहा है, तो आप उन बच्चों को भी ज़ाहिर है कि इसमें से पूरा कप की बजाय आपको आधा कप देना चाहिए। और इसी तरह से जो चीज़ों की मिकदार है उसको भी आप आधा कर सकते हैं अगर बच्चे छोटे हैं। लेकिन बड़े बच्चे हों, मर्द हों, ख़वातीन हों, यहाँ तक कि हामला ख़वातीन या वो ख़वातीन जो अपने बच्चों को दूध पिलाती हैं, तो वो भी इसको इस्तेमाल कर सकती हैं, क्योंकि इसमें जितने भी अज्जा हैं वो कुदरती हैं और आप ले भी एक ख़ास मकसद के लिए रहे हैं कि जब आपका गला ख़राब है या गले में ख़राश है। तो इसको ट्राई करें, दिन में 1 दफ़ा कर लें, 2 दफ़ा कर लें। और चांसेस तो यही हैं कि जब आप 1 दफ़ा इसकी अफ़ादियत से आपको वाक़फ़ियत मिल जाएगी, तो ना सिर्फ़ इस चीज़ को आप नोट डाउन करके कहीं पे रख लेंगे, बल्कि आप अपने दोस्तों और रिश्तेदारों को ये वीडियो भी शेयर करेंगे और ये रेसिपी भी उनसे शेयर